Hello guys, welcome to the new video of ATRIX solution. In this solution we are going to discuss one four variable example of KMAP method. So let us take one example in which simplify the following function using KMAP, and the function is this, in which the minterms are given, and the given minterms are 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 15. So, ये minterm हमें मुझे given है और इसको मुझे simplify करना है with the help of KMAP method. So, guys, again with the help of our 5-step rule or 5-step procedure, we can perform this simplification. So, according to these 5-step, the step number 1 is the charting. Charting means identify the number of variables and draw the chart of KMAP. So, सबसे पहले मुझे इस minterms की help से ये find करना होगा कि मेरा function कितने variable का है. So, मुझे जो minterm given है उसमें maximum minterm है 15 और 15 minterm है, that means कि 4 variable जो function है, 4 variable function can have 16 combination और उसकी जो maximum minterm होती है 15. That means ये जो function है ये मेरा 4 variable का function होगा. So let us take the variables are f, w, x, y, z. W, x, y, z, ये 4 variable हमने लिए. And 4 variable, that means n equal to 4. So 2 to the power n is equal to 2 to the power 4 is equal to 16. It means कि इस 4 variable function के KMAP में जो number of cells होंगे वो 16 होंगे. So, हमने एक 16 सेल का एक KMAP प्रिपेयर कर लिया और इसमें जो मिनटर्म की लोकेशन है वो मैंने ऑलरेडी यहां पर लिखी हुई है. सो ये जो मिनटर्म की लोकेशन है ये इनिशियल स्टेज पर हमको रिक्वायर्ड होगी, बट जब हम हैबिचुअल हो जाएंगे, जब हमको KMAP की प्रैक्टिस हो जाएगा तो हमको फिर इन मिनटर्म्स के लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ 4 वेरिएबल 16 सेल KMAP. In this KMAP, let us take 2 variable W, X for the rows, 4 rows, and 2 variable Y, Z for the columns. So, ye jo 2 variable hai, it can have, so the value of these 2 variable, like 0, 0 means 0, 0, which can be also written as W bar, X bar. Similarly, 0, 1, that means W bar, X. Similarly, 1, 1. WX and 10 WX bar, and for the columns, so 00, that means Y bar Z bar, then 01 Y bar Z, 11 YZ and 10 YZ bar. So KMAP में हम इस तरह से भी sequence को assign कर सकते हैं और उनकी उनको variable के form में लिख सकते हैं. ये simplification में थोड़ा सा convenience provide करेगा. Then, so this is the first step. Now the second step is map the function into the KMAP. That means, जो given min term हैं, उनको उनके corresponding cell में map करना है. And the function is in SOP form, sum of product form. That means, कि in given min terms की place पर उनके cell में 1 put करना है. So, min term number 1, min term number 1 की location यहाँ है. So that means, कि one is putting here, then minterm number 2, that means one here, minterm number 3, this is the third minterm cell, then 4, then 9, 9 means 8, 9, then 10, 11 and 50. So guys, this is the mapping process, the second step of KMAP. Map the function into the KMAP. So, jo given minterm hai unke place par, unke corresponding cell mein 1 put kar dijiye for the sum of product function. Now, the third step is the grouping, which is a important and the confusing step. So, as per the rule of grouping, adjacent cells ko grouping karna hai, 2 to the power n number of cells group ho sakte hain. Always try to make as large group as possible and always try to make
less number of group as possible. So guys, और जो adjacent cells हैं, उसको मैं फिर से एक बार repeat कर देता हूँ कि जो left to right cells होंगे, वो adjacent होंगे, top to bottom adjacent cells होंगे, but diagonal cells adjacent cell नहीं होंगे. And in the K-map, जो corner cells हैं, वो भी adjacent cells होते हैं. That means ये जो corner portion है, ये इनके adjacent होगा, और ये जो lower line है या lower row है, वो upper row की row से भी adjacent होगी. So let us try to make the groups. So सबसे पहले grouping करेंगे हम. So सबसे पहले मैंने देखा कि यदि मैं इन ones की grouping करता हूँ, so ये दो one हैं, तो मैं एक सब pair बना सकता हूँ, but मुझे ये देखना है कि पेयर बनाने की जगह क्वाड यदि बनता है तो वो प्रेफरेबल है. सो यदि मैं इन दो के साथ बिकॉज कॉर्नर सेल्स एडजेसेंट होते हैं, सो ये दो सेल्स इन दो सेल्स के एडजेसेंट हैं, सो इन दो रोज या दो वन को इन दो वन के साथ मैं ग्रुपिंग कर सकता हूं एंड इट विल फॉर्म अ क्वाड रादर देन पेयर. सो गाइज, जब भी आप पेयर बना रहे हैं तब देख लीजिए कि वहां पर क्वाड बनाने की पॉसिबिलिटी है या नहीं. Then, so एक क्वाड यहां बन गया. देन अब उसके बाद ये वन बचता है. सो इस वन को ग्रुप करने के लिए मैं इस वन का यूज कर सकता हूं. ये वन बनाऊंगा तो पेयर बनेगा और क्वाड की पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि चार वन इसके साथ एडजेसेंट मुझे नहीं दिख रहे हैं. सो ये वन इसके साथ एडजेसेंट है, सो इसके साथ में एक पेयर बन जाएगा. और इसमें हम देख लेंगे कि क्वाड बनाने की पॉसिबिलिटी है, यदि नहीं है तो पेयर बनाएंगे. देन आफ्टर दैट दिस वन. नाउ दिस वन अगेन कैन मेक अ पेयर विद दिस वन, बट जैसे मैंने बताया कि ये जो सेल है ये इसके भी एडजेसेंट होगा, तो इस वन को हम इसके साथ ग्रुप कर सकते हैं. सो ये दो वन मिलकर पेयर बनाएंगे, बट अगेन पेयर बनाने से पहले हमको देखना है क्वाड बनता है कि नहीं. सो यदि मैं इस वन और इस वन का भी यूज करता हूं तो इट विल फॉर्म अ क्वाड. एंड एज पर द रूल द ओवरलैपिंग ऑफ द ग्रुप्स इज अलाउड. सो इंस्टेड ऑफ मेकिंग अ पेयर आई वुड प्रेफर अ क्वाड हियर. ओके, सो ओवरलैपिंग ऑफ ग्रुपिंग इज अलाउड. आप एक ग्रुप के वन को किसी दूसरे ग्रुप के ग्रुप से भी यूज कर सकते हैं. एंड जब भी आप पेयर बना रहे हैं तो देख लीजिए कि क्वाड बनाने की पॉसिबिलिटी है या नहीं. सो ये ग्रुप बन गया एंड देन दिस वन इज लेफ्ट. अब आप देखिए कि ये जो वन है इसका किसी एडजेसेंट वन के साथ में ग्रुपिंग होता है या नहीं. सो इसके ऊपर दैट मींस कोई जो इसके एडजेसेंट सेल है वहां कोई टर्म नहीं है, नीचे भी नहीं है, इधर भी नहीं है, और इसका जो एडजेसेंट कॉर्नर सेल है यहां भी नहीं है. दैट मींस कि ये जो वन है इसका एडजेसेंट पेयर कोई भी नहीं है. तो इसको हम हाईलाइट करने के लिए जस्ट सर्कल कर लेंगे. ओके, सो इस तरीके से हमारी जो थर्ड स्टेप है दैट इज ग्रुपिंग वो कंप्लीट हो गई. एंड बाय द ग्रुपिंग स्टेप हमको ऑल टोटल 1, 2, 3 and 4 ग्रुप्स मिले हैं. सो लेट अस टेक दिस ग्रुप एज ग्रुप नंबर 1. दिस क्वाड दिस इज द ग्रुप नंबर 1. देन द सेकंड क्वाड दिस वन दिस इज ग्रुप नंबर 2. द ग्रुप नंबर 3 इज दिस पेयर एंड द ग्रुप 4 विच इज नॉट अ ग्रुप बट इसको भी हमको कंसिडर करना है. सो दिस इज अवर फोर्थ ग्रुप. So this is the grouping step. Now the next step that is the reading. That means जो हमने groups form किए हैं उनके लिए उनकी minimize term को हमको read करना है. So let us try to read the minimize term of groups. So let us take the first group. First group that is a pair. So group number 1. So group number 1 which is a quad, not pair, quad. Now so this is our group number 1, these two cells and these two cells, it will form a quad.
नाउ अब हमको इसकी रीडिंग कैसे करना है. सो जैसे मैंने बताया था कि आप इस क्वाड में जितनी रोज हैं वहां देखिए कि उनमें कौन सी टर्म कांस्टेंट है. सो यदि मैं इस तरीके से वेरिएबल्स के फॉर्म में लिख लूंगा तो यहां से मुझे इजीली पता लग जाएगा कौन सी टर्म कांस्टेंट है. सो इन दो रोज में एक्स बार इज कांस्टेंट, डब्ल्यू यहां पर बार है यहां पर बार नहीं है, दैट मीन्स एक्स बार इज कॉमन कॉन्स्टेंट. सो एक्स बार को लिया डॉट. नाउ कॉलम्स, सो इस ग्रुप में सेकेंड और थर्ड कॉलम्स आते हैं और सेकेंड और थर्ड कॉलम में क्या कॉमन है, दैट इज वाई. सो हियर द वाई इज कॉमन, सो एक्स बार डॉट वाई. सो दिस एक्स बार डॉट वाई इज द मिनिमाइज टर्म फॉर क्वाड नंबर वन या फर्स्ट ग्रुप. नाउ लेट अस टेक द सेकेंड ग्रुप विच इज अगेन अ क्वाड, दिस वन. सो इस ग्रुप में भी फर्स्ट और लास्ट रो आती है जिसमें कि एक्स बार कॉमन है और इसमें फर्स्ट और सेकेंड कॉलम्स आते हैं, सॉरी सेकेंड और थर्ड कॉलम आता है इस क्वाड में और इन दोनों में कॉमन है जेड. सो यहां पर आएगा जेड. सो एक्स बार जेड इज द मिनिमाइज टर्म फॉर सेकेंड ग्रुप, दैट इज क्वाड. नाउ द थर्ड ग्रुप, दैट इज अ पेयर, पेयर दिस वन. नाउ इस पेयर में यू कैन सी कि देर आर टू रोज थर्ड एंड फोर्थ और इसमें जो कॉमन टर्म है कॉन्स्टेंट टर्म है वो है डब्ल्यू. सो डब्ल्यू डॉट और इस पेयर में देर इज अ सिंगल कॉलम थर्ड कॉलम. सो सिंगल कॉलम है तो इसकी जो टर्म है वो एज इट इज आ जाएगी, दैट इज वाई डॉट जेड. सो डब्ल्यू वाई जेड इज द मिनिमाइज टर्म फॉर द थर्ड ग्रुप एंड दी फोर्थ ग्रुप, दैट इज अ सिंगल टर्म. और जो सिंगल टर्म की जो मिन टर्म है वो एज इट इज आएगी, दैट इज एम फोर. एम फोर मीन्स 0100, दैट मीन्स डब्ल्यू बार एक्स वाई बार जेड बार. सो दिस इज द फोर्थ स्टेप, दैट इज द रीडिंग ऑफ द ग्रुप्स. एंड देन द लास्ट स्टेप, दैट इज द ऑरिंग स्टेप. ऑरिंग मीन्स जितनी टर्म्स हमने आइडेंटिफाई की हैं इन दिस स्टेप उन सबको और कर देना है टू गेट द मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन. सो द फाइनल मिनिमाइज एक्सप्रेशन एफ इज इक्वल टू एक्स पर वाई दिस टर्म प्लस सेकेंड टर्म एक्स पर जेड प्लस थर्ड टर्म डब्ल्यू वाई जेड प्लस फोर्थ टर्म डब्ल्यू बार एक्स वाई बार जेड बार. सो दिस इज द मोस्ट मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन फॉर द गिवन प्रॉब्लम, अ फोर वेरिएबल फंक्शन. सो गाइस इन दिस वे यू कैन परफॉर्म द मिनिमाइजेशन ऑपरेशन इन द फोर वेरिएबल फंक्शन विद द हेल्प ऑफ के मैप.